वो तुमको ऐसा नंगी देते पैकिंग है कि कौन होता लोकल में? हाँ लोकल में पैकिंग नहीं हो। चाकू से काट दो फटाफट यार। सही है। कुछ बनवाओ नहीं होगा, चाय है कुछ नहीं बनवाएंगे चाय। क्लीनर पर फराक पानी एक मिनट में लगा दे यार, मतलब ठीक है। पानी चलने दे। हाँ भाई लगाओ, चलने में शाइनिंग आ जाएगी ना। और तुम्हारा काम गाँव होगा 10-5 मिनट चलेगा, मूवी हो जाएगा बढ़िया, एडिटिंग वाइटिंग सब हो जाएगा। 10-15 मिनट चलेंगे थोड़े पोस्ट कर ले वीडियो।